ठीक है विक्रम, तू जो करना चाहता है तू कर, जितना टाइम लेना चाहता है ले। मैं तेरा वेट करती रहूंगी, तुझसे प्यार करती रहूंगी, मम्मी पापा जी से लड़ती रहूंगी। यही सुनना चाहता है ना तू? पर क्या कहूंगी मैं पापा जी से? चुप क्यों बैठा है? ना तो मुझे फोन करने की कोशिश करना और ना ही मिलने की।